दोस्तों ये है कोल्ड्रिप सिरप और नेक्स्ट्रोड डीएक्स सिरप, जिसको पीने से अब तक राजस्थान और मध्य प्रदेश में लगभग 12 बच्चों की मौत हो चुकी है, जिसके बहुत ही ज्यादा साइड इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं, बहुत ज्यादा इसके नुकसान देखने को मिल रहे हैं। इसके बच्चों में भी नुकसान मिल रहे हैं और बड़ों में भी नुकसान मिल रहे हैं। इसको राजस्थान पूरे ही भारत में हर जगह इसको बैन कर दिया है। इसके बहुत ज्यादा नुकसान है। आप इसको ऐसे बिल्कुल ना खरीदें, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई का आप इस्तेमाल ना करें। खासकर बच्चों में अगर सर्दी जुकाम खांसी की शिकायत हो जाती है तो ऐसे ही आप मेडिकल स्टोर से कोई भी दवाई का यूज ना करें। डॉक्टर की सलाह बहुत ज्यादा जरूरी है और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों को ज्यादा से ज्यादा जागरूक किया जा सके। थैंक यू।